सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, फिर इसका फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। डू यू लव रुको जरा, सबर करो। बता मुझको सनम मेरे, तुझे कैसा मैं लगता हूँ। बता मुझको सनम मेरे, तुझे कैसा मैं लगता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। 1 से लेकर 10 तक नंबर 1 है तो डू यू लव मी। तो चलिए शुरू करते हैं। बाबा आप तो स्वर्ग में हो, आपको कोटि कोटि प्रणाम। बाबा जी मुझे अपना चेला बना लो। नहीं। काश मेरे पास आज पैसा होता तो जहर खरीद कर खा लेते।